काली कार बैठे कार विच मेरे चोले यार ये बंद खान दींदे के जान जाते ਅਸੀਂ बैठे आ बिठाया बंदे मेरे लेके तो मैं बस बल्ली किला करदा ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਬੱਲੀ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਂਟਰ ਚ ਆਉਂਦੀ ਨਾ ਪਲੱਸ ਬੱਲੀਏ करते अपनी महंगी बाइक के साथ। ऐसे नहीं आए रोड पे जैसे बाकी लोग आते हैं ना, हम आ गए भाई रोड पे अपनी बाइक के साथ और अपने दोस्तों के साथ। और अभी हम जा रहे हैं भाई जानू के पास। जानू बोल रहा राज्य आज मैंने भी जाना है ब्लॉग में। मैंने बोला चल, मैं क्या बताऊँ आपको यार, हद से ज्यादा शोर करती है। और डीबी किलर जब से खोला और इतना ज्यादा मजा आ रहा ना भाई इसको राइड करने में, मैं आपको क्या ही बताऊँ। तो बस आज ना ग्लव्स लेने, जो मेरे पहले ग्लव्स थे वो मल्ली भाई ले गया हुआ था और वो मेरे ख्याल से मल्ली भाई से कहीं गुम वगैरह हो गया, उसके बाद पता ही नहीं चला। बट अब हम ले लेंगे भाई आज शाम को। तो अगर मैं चंडीगढ़ वाली साइड गया तो लेके आऊँ, क्योंकि भाई ग्लव्स के साथ राइड करने का मजा ही कुछ और है। और ये चेक करो आ गया प्राची बेचारी भाई धूप में इतनी सुंदर बन के आती है, बाद में बोलती रांची यार बैंड बज जाती है यार। पर चलो कोई ना, अभी सीधा जाएंगे जानू के पास। और आज मेरे ख्याल से ना हाइपर राइड के साथ साथ आज आपको मेरे ख्याल से बिल्लियां भी दिखने वाली हैं। ऐसे जानू बिल्ली वगैरह बड़ा ही कम करता है, पर जब उसको मैं बोलता हूँ ना, फिर मेरे को पता क्या बोलता राज्य यार मैंने मारनी छोड़ दी है, पर तू ना मेरे को तेल खत्म हो गया, बेसी हो जाएगी